तो भाई ये हमारा एम्पलीफायर है जो कि द ब्रेन गुरु की तरफ से होने वाला है। 250 वाटेज, ये चेक कर लो यहाँ पे 250 वाटेज। और ये हमारा होने वाला है भाई MB कलेक्शन का एम्पलीफायर जो कि 300 वाटेज है। ठीक है, तो सबसे पहले साउंड टेस्टिंग करते हैं MB कलेक्शन का। ओके, और इसमें लगा है भाई 40/040 8 एम्पियर। ओके, तो अभी स्टार्ट करते हैं भाई साउंड टेस्टिंग MB कलेक्शन के। ठीक है, उसके बाद मैं साउंड करूँगा द ब्रेन गुरु का। और बूफर मेरा है 90, मतलब हाँ 90 वाट का, धर लो 90 वाट का बूफर है और 10 इंच है। ओके, तो आओ मैं साउंड टेस्टिंग को स्टार्ट करता हूँ। ईयरफोन जरूर से यूज करना। सॉरी गाइस, मेरा जो बूफर है वो जल गया, मतलब पूरा धुआं धुआं उड़ गया और महकने लगा भाई। गया स्पीकर, ख़त्म। मतलब स्पीकर अभी ख़त्म नहीं हुआ है, ये मतलब चलते चलते धुआं फेंक दिया है। तो मैं ऑफ़ कर दिया तो अभी सही सलामत शायद हो गया है। ओके, और ये मैंने बजा रहा था MB कलेक्शन एम्पलीफायर से। ठीक है, तो भाई अब मैं साउंड टेस्टिंग आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि भाई मेरे पास यही एक बूफर है जो कि ख़राब होने का चांसेस बहुत है, क्योंकि इसमें भाई 300 वाटेज पूरा दे दिया हूँ। ठीक है, 90 वाट का बूफर है। तो भाई इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ क्योंकि भाई मेरी जान हवा हो गया है, पूरा धुआं फेंक दिया है। ओके, तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में भाई अगला टॉपिक के साथ।